सिर्फ एक आदमी कैसे बचा जब 241 लोगों की जान चली गई एयर इंडिया क्रैश में। दरअसल ये लकी आदमी प्लेन की 11A सीट पर बैठा था, जिसका नाम था विश्वास कुमार। इन्होंने बताया कि जब फ्लाइट उड़ी, जब हुई 30 सेकंड के बाद में एक बहुत तेज आवाज हुई, जैसे प्लेन हवा में अटक गया हो 5 से 10 सेकंड के लिए। हरी सफेद लाइट टिमटिमाने लगी और प्लेन बिल्डिंग से जा टकराया। विश्वास की सीट टूट कर निकल गई, जिससे वो आग से थोड़ा बच गए। और सामने उन्होंने देखा कि प्लेन की बॉडी एक जगह से टूटकर खुल गई है और इमरजेंसी एग्जिट डोर भी टूट गया है। तो उन्होंने टूटी हुई सीट की सीट बेल्ट खोली और घुटने से चलते हुए प्लेन की उसी टूटी हुई जगह से बाहर निकल गए, गुजराती में चिल्लाते हुए प्लेन फट गया, प्लेन फट गया। हालांकि प्लेन क्रैश की वजह क्या थी उसकी इन्वेस्टिगेशन चल रही है।